एक सुनसान हवेली के सामने खड़ा है। उसके हाथ में वीडियो कैमरा है। राज हवेली के अंदर घुसता है और वीडियो रिकॉर्ड करना शुरू करता है। वह एक अजनबी आवाज सुनता है और उसे डर लगने लगता है। राज कमरे में घुसता है। वहाँ वह कुछ अजीब देखता है। भूत का आवाज सुनकर वह डर जाता है। राज भागते हुए हवेली के बाहर निकलता है। दीवानी वीडियो कैमरा की ओर देखता है। राज अपने कंप्यूटर पर वीडियो देखता है। उसे भूत की आवाज सुनाई देती है। राज अपनी वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर करता है। लोगों की प्रतिक्रियाएं आना शुरू होती है।